हेलो बच्चों, कैसे हो? आपका स्वागत है त्रिपाण स्टडी सेंटर में। आज जो आपके समक्ष टॉपिक प्रस्तुत हुआ है, कई मानने में काफ़ी महत्वपूर्ण है हर एक एग्जाम व्यू से। ठीक है, इसमें हम हर एक बात पे विस्तार पर चर्चा करेंगे और वो सारे जो है पहलू पर विचार करेंगे जो अब तक अछूता था। तो चलिए देखते हैं हमारा आज टॉपिक क्या है। द रिवोल्यूशनरी, देयर इज इंपॉर्टेंट हियर। द रिवोल्यूशनरी इज द रिएक्शनरी पॉलिसी ऑफ ब्रिटिश डेवलपमेंट अ डीप hated toward them to among their section of their young girls generation of India, and they believe that India could be achieve independent only by the organization of revolutionary movement. As a result, they organized a secret group to be launched or revolutionary activities against the British. Youth were trained in the aggressive method of the violence as a mean of the strength against the British. They attempted to the killing of the unpopular British of officials and communities is decorated to be financed their activity and looted army. They looted arms, there are many of them, therefore chose their path of violence is the gain of independence for India. They were called to the revolutionaries. What is a revolutionaries here? The many of them before choose a path of violence to the gain independence for India. This is called to the revolutionaries. They are center of their activity of Punjab, Maharashtra, Bengal, Uttar Pradesh and Odisha. The prominent is among these revolutionaries were Khudaram Bose, and Prafulla Chakis and Bhupendra Nath Dutt and the V.D. Savarkar and Sir Dar Ajit Singh, Lala Hardayal and his गदर पार्टी एंड सरदार भगत सिंह, राजगुरु, सुखदेव, चंद्रशेखर आजाद एक्सेट्रा। दर इज अ मोस्ट इम्पोर्टेंट रिवोल्यूशनरीज हियर। दिस रिवोल्यूशनरीज ऑर्गेनाइज्ड सीक्रेट एसोसिएशन एंड मर्डर मेनी ब्रिटिश ऑफिसर एंड डेप्ट टू द रेलवे ट्रैफिक एंड एंगेज इन ऑर्गेनाइज्ड अटैक ऑफ ब्रिटिश वेल्थ इन ऑर्डर टू द ओवरटर्न टू द ब्रिटिश रूलर थ्रू द आर्म्स एंड ककोरीज concept prices and the plan by the Ram Prasad Bismils and Asifullah Khan and other teams member of Hindustan Revolutionaries Association in 1925. In 1928, a Hindustan Socialist Revolutionaries Association was formed, the Chandrasekhar Azad, Bhagat Singh and Bhatukeshwar Dutt and other. The Bhagat Singh and Bhatukeshwar Dutt is where is the bomb inside the Center of Legislatives Assembly on 8 April 1929, and protesting against the pass of the Public Safety Bill and the State Debt of Bill will arising slogan of Inqilab Jindabad. The Inqilab Jindabad is a long lives of revolution. Inqilab Jindabad, though no one was killed or injured in the bomb incident and following trial to court of this and other cases, Bhagat Singh, Sukhdev and Rajguru were hanged in the 1931, and there are sacrifices provided as an incentive to the people, and they were regarded to the martyrs and become the symbol of national unity and aspiration. On your screen, there is a most important picture of here of Bhagat Singh, Sukhdev, Rajguru and Chandrasekhar Azad. There is a most important People for the revolutionaries. जब हमने अंग्रेजों से शांति में बातें किया तो अंग्रेजों को शायद ये लगा कि इनमें कोई दम नहीं है और ये शांति प्रिय व्यक्ति हैं, लेकिन जब हमने जो है हथियारों का दामन थाम लिया तब अंग्रेजों को लगा कि अब यहाँ रहना मुश्किल नहीं नामुमकिन है। और ये बात बताती है क्रांतिकारियों ने, कहते भारत में ऐसे बहुत से सुपुत्र हुए जिन्होंने आज़ादी के लिए अपनी बेशकली जो है कुर्बानी दे दी, लेकिन कहते हैं इतिहास में अपना नाम जो है दर्ज कर लिया और भारत की स्वतंत्रता को निश्चित कर दिया। और उनकी ही कुर्बानी थी जिसके कारण अंग्रेज़ों को ये लगा कि अब शायद यहाँ पर हमारा रहना उचित नहीं है, क्योंकि इन्होंने हिंसा का सहारा ले लिया है। क्योंकि जब तक हमने अहिंसा का सहारा लिया तब तक उन्होंने हमें कमज़ोर समझा, लाचार समझा, लेकिन जब हमने हिंसा का सहारा लिया, जब उनके ही लोगों को हमने यहाँ पर मारना शुरू किया, तब उनको लगा
कि अब भारत में उनकी जो है जड़ मजबूत नहीं हो सकती, चाहे हम फूट डाल लें, चाहे राज करने की नीति अपनाएं, चाहे विभाजन का नीति अपनाएं, अब ये शांत रहने वाले नहीं हैं, क्योंकि ये सारे क्रांतिकारी एक हो गए हैं। कहते हैं जब हम एक रहेंगे तो हमें कोई कुछ बिगाड़ नहीं सकता। कहते हैं उतना किसी देश में दम नहीं जो हमारी एकता को हिला सके। इतना बड़े कोई नेता अभी नहीं हुआ है जो हमारी एकता को हिला सके। कहते हैं ऐसे कोई संत साधु नहीं है जो भारत की एकता को, अखंडता को खंडित कर सके। हम अनेकों में एक हैं। हमारा भारत सबसे महान है, सभी देशों में अलग अपनी पहचान है। और ये बात 1857 के बाद जब बहुत से क्रांतिकारी जो है 20वीं शताब्दी में अपने आप को रिप्रेजेंट करके दिखाया, यानी 19वीं शताब्दी से 20वीं शताब्दी के अंतराल में बहुत से क्रांतिकारी ने अपना जो है इस बात को मनवाने को अपना लोहा तैयार किया। तो ये हमारे जो यहाँ टॉपिक आया है क्रांतिकारी। कहते हैं अंग्रेजों के प्रतिक्रियात्मक नीति ने भारत की युवा पीढ़ियों के लोगों के बीच एक गहरी घृणा पैदा कर दी। क्योंकि अगर आपको बता दूं कि 1857 क्रांति में कोई युवा वर्ग ने इसमें पार्टिसिपेट नहीं किया था, न पढ़े लिखे व्यक्तियों ने 1857 क्रांति में पार्टिसिपेट किया था, लेकिन जब इनके साथ बुरा व्यतीत हुआ, जब इनके साथ बुरा हुआ, तब कहते हैं जो युवा पीढ़ी थे उनको भी जो है अंग्रेज से घृणा करने के लिए मजबूर कर दिया। और यह पीढ़ी विश्वास करती थी कि एक संगठित आंदोलन के द्वारा भारत स्वतंत्रता पा सकता है। और परिणाम स्वरूप उन्होंने अंग्रेजों के खिलाफ क्रांतिकारी गतिविधियां आरंभ करने के लिए गुप्त समूह संगठित किया और अंग्रेजों के खिलाफ ताकत के लिए युवाओं की हिंसा के उग्र तरीकों से प्रशिक्षित किया गया। कहते जिन्होंने उग्र हिंसा का सहारा लिया वो अनपढ़ नहीं थे। वो जानते थे कि अंग्रेज ऐसे जानने जाने वाले नहीं हैं। अगर हम एक गाल हाजिर करते हैं दूसरे गाल पे भी मार के चले जाएंगे हम ही। तो इसलिए उन्होंने जो हथियार का सहारा लिया, क्योंकि उनकी इतनी भारत में कुनीतियाँ थी जिससे वो सहन नहीं कर सके। उन्होंने कम प्रसिद्धि वाले अंग्रेज अधिकारियों को मारने का प्रयास किया और अपने क्रियाकलापों में धन के लिए डकैती की और हथियारों को लूटा भी, क्योंकि उस समय उनके पास हथियार नहीं थे। उनमें से अधिकतर भारत की आज़ादी पाने के लिए हिंसा का मार्ग पर चल गए। उन्होंने क्रांतिकारी कहा जाने लग गया और ये पंजाब, महाराष्ट्र, बंगाल, बिहार, उत्तर प्रदेश, उड़ीसा उनके क्रियाकलापों का मुख्य केंद्र बन गया। पंजाब, महाराष्ट्र, बंगाल, बिहार, उत्तर प्रदेश, उड़ीसा इनके क्रियाकलापों का महत्वपूर्ण स्थान था। और इन क्रांतिकारियों में खुदीराम बोस, प्रफुल्ल चाकी, भूपेंद्र नाथ दत्त, बी डी सावरकर, सरदार अजीत सिंह, लाला हरदयाल और उसकी गदर पार्टी और सरदार भगत सिंह, राजगुरु, सुखदेव, चंद्रशेखर आज़ाद आदि प्रमुख थे, जिनका कुर्बानी के आज भारत भुला नहीं सकता, क्योंकि इनके उग्र नीतियों के कारण ही अंग्रेज को यहाँ से जाने में मजबूर कर दिया। बेसिकली अंग्रेजों ने इनको जो है हत्या कर दी, लेकिन फिर भी इन्होंने वो कार्य करके चले गए जो आने वाला युवा पीढ़ियों में जोश भर सकता था। इन क्रांतिकारियों ने जो एक गुप्त संघ बनाए और कई ब्रिटिश कर्मचारियों को मार दिया, इवन की रेलवे यात्रा बाधित भी किया और ब्रिटिश धन पर संगठित होकर आक्रमण करते रहे। और कहते 1925 में राम प्रसाद बिल्लम्स अल्लाह खान और हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन के सदस्य ने हथियारों के बल पर ब्रिटिश शासन के पलटने के लिए ककोरी संयंत्र की योजना बनाई। ककोरी संयंत्र में जो था उन्होंने ट्रेन को लूटने की पूरी प्रावधान किया था, जहां उनके सारे जो है खजाने जा रहे थे अंग्रेजों का, और उन्होंने जो है ककेरी घटना को बहुत बेखूबी अंजाम दिया और उनको अंग्रेजों को समझाने में वो सफल हो गए कि भारतवासी और भारत के नौजवान अब चुप बैठने वाले नहीं हैं। जो भारत की एकता में फूट डालेगा उसका सदैव ही बुरा हाल ही होगा, ये उन्होंने बता दिया। क्योंकि भारत की एकता को कोई भी खंडित नहीं कर सकता। भारत हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, जैन, पारसी सभी धर्मों का कहते मुख्य स्थान है। यहाँ पर हर व्यक्तियों का स्वतंत्रता पूर्वक रहने का पूरी जो है छूट है। और जब ये सारे एक हुए तो अंग्रेज यहाँ से फुर हुए।
कहते चंद्रशेखर आजाद, भगत सिंह, बटुक दंत और अन्य ने मिलकर हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन का निर्माण किया और भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त ने जो है पब्लिक सेल्फ बिल या ट्रेड रिलीफ बिल के पास होने के विरोध में केंद्रीय विधानसभा में 8 अप्रैल 1929 को विरोध करते हुए बम फेंका गया। कहते हैं ये बम बहुत ही महत्वपूर्ण थी क्योंकि उनको विचार था कि जब तक हम उनके कानों के सामने बम नहीं फोड़ेंगे उनको समझ नहीं आएगा। और उन्होंने एक नया जो है नारा दिया, इनकलाब जिंदाबाद का नारा लगाते रहे वो लोग। इधर भी इस घटनाक्रम में ना कोई मारा गया ना ही कोई घायल हुआ क्योंकि बम जो गिराई गई थी ऐसे जगह पर गिराई गई थी जहां पर कोई भी व्यक्ति नहीं था। कहते हैं भगत सिंह का कोई महत्व नहीं था कि कोई इसमें हाथ हो, सिर्फ वो अंग्रेज़ों को जगाना चाहते थे और बताना चाहते थे कि आपके पास हथियार हो सकता है तो हमारे पास भी सभी चीज़ की सुविधाएं मौजूद है। और उनको गिरफ्तार भी कर लिया गया। दूसरे केस के लिए उन पर बाद में मुकदमा भी चलाया गया और भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु को जो है 1931 में फांसी दे दी गई। उनके बलिदान ने लोगों के लिए प्रेरणा का काम किया और उन्हें शहीदों का दर्जा भी दिया गया और वो भारत की एकता और प्रेरणा के प्रतीक भी बन गए। तो कहते हैं इनकी कुर्बानियों को नहीं भूला जा सकता है और इनकी जो उन्होंने कोशिश किया उनकी कोशिश बहुत बड़ी थी और भारत के आज़ाद कराने में भी उनका अहम स्थान था और ये बात को कभी भारत भूल नहीं सकता। चलिए देखते हैं उनके कुछ तस्वीर जो आपको भी महसूस कराएगा कि ये क्रांतिकारी कितने कम उम्र में अपनी प्राण की आहुति दे दिए भारत माता के लिए। आपके स्क्रीन पे जो दिख रहे हैं सबसे पहले भगत सिंह हैं जिन्होंने बहुत ही कम उम्र में भारत माता के लिए जो है अपनी जान की निछावर कर दिए। दूसरे नंबर पे सुखदेव हैं जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण व्यक्ति थे और राजगुरु के साथ चंद्रशेखर आज़ाद की भी तस्वीर लगे हुए हैं जो कभी कहते हैं अंग्रेज़ों को मात देने में सबसे आगे थे। चंद्रशेखर आज़ाद ने ये प्रण लिया था कि वो कभी भी अंग्रेज़ के गोलियों का शिकार नहीं होंगे और इन्होंने बेखूबी करके भी दिखाया। जब अंग्रेज़ों ने इनको चारों तरफ से घेर लिया तो इनके जो है बंदूक में सिर्फ एक गोली थी और एक गोली से ब्रिटिश अफसरों को मारा जाना संभव नहीं था, इसलिए उन्होंने स्वयं को ही गोली मार के जो है ये साबित कर दिया कि हम तुम्हारे हाथ लगने वालों में नहीं हैं, तुम हमें कभी जिंदा पकड़ नहीं सकते हो, हमने अपनी भारत माता के लिए कुर्बानी दे दी है।